السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق اللہ العظیم. محترم بھائیوں, بزرگوں, دوستوں, سیرت النبی کا یہ ہمارا 29واں جمعہ ہے اور پچھلے جمعہ کو سن 5 ہجری کے واقعات ہم نے بیان کیے تھے اور کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے بنو قریظہ اور یہودیوں کے جو قلعے ہیں اس پر اللہ نے مسلمانوں کو کامیابی عطا فرمائی تھی. اب ہم آج شروع کریں گے سن 6 ہجری کے واقعات, اور سن 6 ہجری کا سب سے بڑا جو واقعہ ہے وہ ہے صلح حدیبیہ کا واقعہ. شوال سن 6 ہجری, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں. تو آپ کے دل میں ایک اشتیاق پیدا ہوا, اس لیے کہ آپ نے اپنی پوری زندگی میں اتنے لمبے زمانے کے لیے کبھی بھی مکہ المکرمہ کو نہیں چھوڑا تھا. مکہ سے مدینہ کی ہجرت کر کے آپ کو تقریباً اب 6 سال مکمل ہو چکے تھے آپ اپنے وطن سے دوسرے وطن جا کر, اور خاص بات یہ تھی کہ مکہ کوئی عام شہر تو ہے نہیں, بلکہ مکہ کے اندر بیت اللہ تھا, اور بیت اللہ ہونے کی وجہ سے چونکہ پوری دنیا جو ہے اس زمانے میں بھی بیت اللہ کا حج کیا کرتی تھی. یہ جو حج ہے نا, حج جو ذی الحج کے مہینے میں حج ہوتا ہے اور حج کے لیے ہم لوگ جاتے ہیں, تو ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ جو ہے یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے بعد سے حج مشروع ہوا ہے, ایسا نہیں ہے. دنیا میں سب سے پہلی عبادت جو ہوئی ہے نا وہ حج والی ہی عبادت ہے. سب سے پہلے جو جگہ ہے بیت اللہ, وہ اللہ تعالیٰ کے عرش کے برابر نیچے سے زمین کا وہ حصہ, پہلے تو پوری دنیا میں پانی تھا اور اتنا حصہ جو ہے زمین کا باہر نکلا. سب سے پہلے بیت اللہ کی جو تعمیر ہے وہ فرشتوں نے کی تھی, اور فرشتوں نے حج شروع کیا. اس کے بعد میں وہ جو بنیادیں تھیں بارش کی وجہ سے وہ ساری بنیادیں ڈہ گئی, پھر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تعمیر فرمائی, پھر ان کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. مطلب یہ ہے کہ حج والی جو عبادت ہے, ایک بات یاد رکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, اسلام کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ اسلام سے پہلے بھی وہ چلتی آ رہی تھی دین ابراہیمی میں, اللہ کے نبی بننے کے بعد میں آپ نے اس کو ریکنسٹرکشن کیا. کیا کیا آپ نے اس کو؟ ہاں, واپس سے جو ہے, ابھی جیسے میں آپ کو مثال دے کے بتاتا ہوں, یہ جتنے مہینے ہیں جو مہینے ہم لوگ بولتے ہیں نا, رمضان, اس کے بعد شوال, ذی القعدہ, ذی الحج, اور اس کے بعد محرم, سفر وغیرہ وغیرہ, یہ سارے مہینے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے سے ہے. اسی لیے ہم لوگوں کو وہ تاریخ یاد رہتی ہے کہ بھائی ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہوئی ہے, ولادت ہوئی ہے.
तो ये हमको क्यों पता है? इसलिए है क्योंकि ये तो पहले से थे। ऐसे ही हज जो है वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले से वाक़ियात जो हम सुनते हैं, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उसके बाद में जो है बाकी अंबिया भी हज किया करते थे। तो चूँकि बैतुल्लाह का जो हज होता था उस ज़माने के अंदर भी, तो ज़माने जाहिलियत में भी लोग हज करते थे। अब अल्लाह के नबी ने उसको रिकन्स्ट्रक्शन कैसे किया? इसलिए कि जो मुशरिकीन हज किया करते थे, मुशरिकीन पूरे बरहाना होकर हज करते थे। कैसा हज करते थे भाई? पूरे बरहाना होकर। और उनका अकीदा ये था कि बोले जैसे अल्लाह ने हमको पैदा किया है अल्लाह के दरबार में वैसे ही हाजिर होना चाहिए। अगर कपड़े पहन के हाजिर होंगे तो उससे अल्लाह तबारक व तआला के घर की बेहुरमती होंगी, वो उसको बेहुरमती समझते थे। मगर जब अल्लाह के नबी की शरीयत आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये सारे अहकाम आए शरीयत के अंदर, जो जिस तरीके से आज हम हज करते हैं और उमरा करते हैं और जिस तरीके से जो है कुर्बानी देते हैं और जो हलक बनाते हैं और फिर उसके बाद में जो है हाजी जो है जो तवाफ़ ज़ियारत है उसके बाद हाजी पूरी तरह से जो है हज के अहकाम को मुकम्मल करता है, ये सारी चीज़ें फिर अल्लाह के नबी की शरीयत में आई कि बैतुल्लाह के अंदर 360 बुत रखे हुए थे, उनको निकाला गया और बैतुल्लाह की दीवारों पे बुतों की तस्वीरें बनाई गई थी। असल में मुशरिकीन का ये सोचना था कि क्योंकि बैतुल्लाह भी पत्थरों से बना हुआ है, तो वो भी बैतुल्लाह को किसी किस्म का ऐसा समझते थे कि हम भी पत्थरों की पूजा कर रहे हैं, परस्तिश कर रहे हैं और उसके अंदर 360 बुत हैं। हालाँकि हम जो बैतुल्लाह की तरफ चेहरा करके नमाज़ पढ़ते हैं या बैतुल्लाह का तवाफ़ करते हैं, वो इसलिए नहीं कि वो कोई पत्थरों का एक घर बना हुआ है, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि अल्लाह ने पूरी दुनिया के मुसलमानों का उसको सेंटर और मरकज़ बनाया हुआ है। क्या बनाया हुआ है भाई? मरकज़ बनाया हुआ है। हम वो पत्थरों की परस्तिश नहीं करते हैं। हम जो वहाँ जाके या क़िबले की तरफ जो चेहरा करके नमाज़ भी पढ़ते हैं, तो वो जो पत्थरों का बैतुल्लाह बना हुआ है, वो जो चार दीवारी है पत्थरों की, उसको सजदा नहीं करते हैं, उसकी इबादत नहीं करते हैं हम लोग, बल्कि हम किसकी इबादत करते हैं? अल्लाह की। वो तो सिर्फ हमारे लिए एक मरकज़ है। जैसे अल्लामा इकबाल ने एक शेर में एक शेर के अंदर उसकी पूरी वजाहत कर दी, बोले दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, हम पास बा हैं उसके वो पास बा हमारा। ऐसी नज़म है अल्लामा इकबाल की, उसके अंदर ये फरमाया कि भाई दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, हम पास बा हैं उसके वो पास बा हमारा। इसका मतलब ये है कि वो जो चार दीवारी है वो पूरी दुनिया के इंसानों के लिए अल्लाह ने उसको क्या बनाया है? एक मरकज़ बनाया है, एक सेंटर बनाया है। चाहे आप इंडिया में रहो, चाहे आप बैतुल्लाह के उस साइड, मतलब अब हम इधर इंडिया में हैं तो हम मगरिब की तरफ चेहरा करके नमाज़ पढ़ते हैं, ऐसे ही अगर हम चले जाएंगे यूरोप को, हम चले जाएंगे अफ्रीका को, सूडान वगैरह को, तो हमको किसकी तरफ चेहरा करना पड़ेगा? मशरिक़ की तरफ। ऐसे ही अगर हम चले जाते हैं शिमाल के मुल्कों में, जैसे रशिया है, कज़ाकिस्तान वगैरह है, उन मुल्कों में जाएंगे तो हमको जुनूब की तरफ चेहरा करना पड़ेगा, और अगर हम यमन चले जाते हैं तो अब हमको शिमाल की तरफ चेहरा करना पड़ेगा। यानी ये है कि आप दुनिया के किसी भी किनारे में रहो, कोने में रहो, कहीं पे भी रहो, आपका चेहरा किसकी तरफ होना चाहिए? बैतुल्लाह की तरफ। क्यों होना चाहिए? बैतुल्लाह पत्थरों की एक चार दीवारी है, उस वजह से नहीं, बल्कि वो हमारा क्या है? एक मरकज़ है, मरकज़ एक सेंटर है वो हमारा, उसको अल्लाह ने सेंटर बनाया है और उस सेंटर से हमको जुड़ के रहना है, तो वो सेंटर की तरफ हमारा चेहरा होना चाहिए। इस वजह से पूरी दुनिया के इंसान बैतुल्लाह की तरफ क्या करते हैं भाई? अरे भाई बोलो ना, रुख करते हैं, चेहरा करते हैं। चाहे आप इंडिया में रहो उधर से, चाहे आप अफ्रीका में रहो इधर से, चाहे आप रशिया में रहो, चाहे आप यमन में रहो, आपके बीचों बीच बैतुल्लाह आ रहा है। दुनिया में आप कहीं भी रहोगे, आपके मुसलमान होने की अलामत और निशानी होंगी कि आपकी शरीयत ने आपके लिए एक सेंटर, एक क़िबला, एक मरकज़, एक बना दिया हुआ है, आपको उसी की तरफ अपना चेहरा करना है। इसके लिए तो ऐसे ही अल्लाह के नबी से पहले भी लोग बैतुल्लाह का हज करने के लिए दुनिया भर से आते थे और बैतुल्लाह का सफ़र किया करते थे। लेकिन अल्लाह के नबी जब नबी बन गए और आपने जब पूरा फतह मक्का हो गया और पूरे अरब में इस्लाम का गलबा हुआ,
आपकी शरीयत के अंदर फिर जो आपका आखिरी हज था उस हज के अंदर अल्लाह के नबी वो पूरा तरीक़ा बता कर गए, सिखा कर बता कर गए कि हज तो मुशरिकीन भी कर रहे हैं लेकिन एक मुसलमान का हज कैसे होता है और उसको किस तरीके से हज करना है। तो अल्लाह के नबी से पहले भी लोग बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए दुनिया भर से आते थे और वही ज़िलहज का जो महीना है उसी महीने के अंदर आते थे। अब शव्वाल सन 6 हिजरी, अल्लाह के नबी ने ख्वाब देखा कि आप बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था फजर की नमाज के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के सामने अपना ख्वाब बयान करते थे और सहाबा में भी अगर किसी ने कोई ख्वाब देखा तो वो अल्लाह के नबी को अपना ख्वाब सुनाते थे। तो वो जो ख्वाब देखते थे अल्लाह के नबी ने सहाबा के सामने ये ख्वाब का तस्करा किया कि ऐ मेरे सहाबा, मैंने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा हूँ कि मैं बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहा हूँ। अब चूँकि मदीना के अंदर मुहाजिरीन की भी एक बहुत बड़ी तादाद थी, उनके दिल में भी एक ज़ौक़ पैदा हुआ, शौक़ पैदा हुआ, इश्तियाक़ पैदा हुआ, क्या ये अल्लाह के नबी हमको मक्का से यहाँ पर हिजरत करके 6 साल हो चुके हैं, चलो हम लोग मक्का चलते हैं बैतुल्लाह की ज़ियारत करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को साथ में लेके 4,400 सहाबा वो अल्लाह के नबी के साथ में थे और 70 कुर्बानी के ऊँट थे। कुर्बानी के 70 ऊँट लेकर अल्लाह के नबी रवाना हुए मक्कतुल मुकर्रमा की तरफ और ज़ौक़ और शौक़ के साथ, इसलिए कि इस सफ़र का जो मकसद था वो सिर्फ़ और सिर्फ़ उमरा करना था और उसके बाद तो हज का महीना आने ही वाला था क्योंकि ये लोग शव्वाल को निकल गए थे। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से थोड़ा पहले पहुँचे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कबीले बनू खिज़ाआ वो मुसलमानों के साथ में मिला हुआ था, हालांकि वो थे मुशरिकीन। अल्लाह के नबी ने उनके सरदार को मक्का के अहवाल जानने के लिए भेजा और उनसे कहा कि देख कर आओ कि मक्का में हमारे आने की कुछ हलचल है या नहीं है। अब मक्का वालों को जब इत्तला मिली कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4,400 साथियों के लश्कर के साथ मक्के की तरफ रवा दवा हैं तो वो इस गलत फहमी में मुब्तला हुए कि शायद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पे हमला करने के इरादे से निकले हुए। फौरन उन्होंने हज़रत खालिद इब्ने वलीद को 100 घुड़सवारों का एक दस्ता देकर अल्लाह के नबी को रोकने के लिए भेजा। हज़रत खालिद इब्ने वलीद वो अभी तक ईमान में दाखिल नहीं हुए थे, वो 100 घुड़सवारों का दस्ता लेकर अल्लाह के नबी के लश्कर की तरफ रवाना हुए। जो काफ़िला था उसको लश्कर बोलना भी सही नहीं है, बल्कि वो जो काफ़िला था जो उम्रे के इरादे से जा रहा था। अब जब हज़रत खालिद इब्ने वलीद करीब पहुँचे और उन्होंने 4,400 का लश्कर जो काफ़िला था वो देखे तो उनकी तो यानी हिम्मत ही नहीं हुई आगे बढ़ने की और वो फ़ौरन रास्ते से ही वापस मक्का में आ गए। मक्का में आने के बाद उन्होंने मक्के वालों से कहा, बोले भाई वो थोड़ी बहुत जमात नहीं है, बहुत बड़ी बड़ा लश्कर है उनका, बहुत बड़ी उनकी जमात है और वो पूरी तैयारी के साथ में मक्कतुल मुकर्रमा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, वो कभी भी मक्का में दाखिल हो सकते हैं और कभी भी जो है मक्के के ऊपर हमला कर सकते हैं। अब मक्के वाले और ज़्यादा परेशान हुए, अब उन्होंने अपनी तरफ से जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपना कासिद भेजा। वो अल्लाह के नबी की खिदमत में जब पहुँचे तो अल्लाह के नबी ने उनको समझाया, बोले देखो भाई हमारा जो इरादा है वो सिर्फ़ और सिर्फ उमरा करना है, हम लोग सिर्फ उमरा करने के इरादे से निकले हैं और ये हमारे साथ में कुर्बानी के 70 ऊँट हैं, ये हमारे साथ कुर्बानी के जानवर है, हमारे पास में ना तलवार है ना तीरे है ना हथियार है, अगर वो सब होता था हमारे पास पूरी जंग की तैयारी से आते थे तो कुर्बानी के जानवर लेके हम क्यों आते थे। अब जब मुशरिकीन के कासिद ने मक्का पहुंचकर उन लोगों से ये कहा कि भाई अल्लाह के नबी जो है वो लड़ाई वगैरह के इरादे से नहीं आ रहे हैं, उम्रे के इरादे से आ रहे हैं, उनको रोकना नहीं चाहिए। अब मकाम असफान के अंदर अल्लाह के नबी ने पड़ाव डाला, वहाँ पड़ाव डालने के बाद फिर मुशरिकीन के कासिद से मुलाकात हुई, फिर अल्लाह के नबी ने उसको समझाया, फिर वहाँ से अल्लाह के नबी का जो काफ़िला था वो आगे बढ़ा और हुदैबिया से थोड़ा पहले अल्लाह के नबी की जो ऊँटनी थी वो ज़मीन के ऊपर बैठ गई। वो बैठते ही सारे सहाबा जो है वो कहने लगे, अरे ऊँटनी ने तो धोखा दिया। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं, ऊँटनी को अल्लाह की तरफ से ये हुक्म मिला हुआ है कि अब आगे ना बढ़े,
बल्कि मुशरिकीन से पहले बातचीत पूरी कर ले, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे, वरना मुशरिकीन इस गलत फहमी में रहेंगे कि मुसलमान हमले के इरादे से आया है, फिर वो भी हमले की तैयारी करेंगे, आपस में लड़ाई होंगी, जंग होगा, जदल होगा, और हम लोग उम्रे के इरादे से निकले हुए हैं, तो बजाय हमारे उम्रे के, यानी चूँकि वो जो ज़मीन है उसको हरम कहते हैं, वो पूरा हरम का इलाका है, हुदूद हरम जिसे कहा जाता है ना, वो हुदूद हरम का पूरा इलाका है। वो आज भी जो है, अगर आप कभी उम्रे के लिए जाओ तो मक्कतुल मुकर्रमा से वो लोग हुदैबिया तक लेकर जाते हैं, हुदैबिया के अंदर आज भी वो पूरा मैदान है, हुदैबिया का मक्का के बिल्कुल करीब में है। तो अब चूँकि वो पूरा का पूरा इलाका जो है हुदूद हरम का इलाका है, और हुदूद हरम का जो इलाका है उस इलाके के अंदर आप दरख्त का पत्ता भी नहीं तोड़ सकते। अब जब आप दरख्त का पत्ता भी नहीं तोड़ सकते तो मुझे आप बताइए वहाँ पे तीर और तलवार कैसे चला सकते थे। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो हरम का जो एहतराम है वो पामाल ना हो। इसके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा को रुकने का हुक्म दिया, फिर ये लोग हुदैबिया तक पहुँचे, और हुदैबिया में अल्लाह के नबी ने क़ियाम फरमाया। अब हुदैबिया के अंदर मुसलमान पूरे रुके हुए हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया और सहाबा से ये कहा, मेरे सहाबा, मुशरिकीन गलत फहमी का शिकार हो चुके हैं और हमको उनको गलत फहमी का शिकार नहीं होने देना है, इसलिए कि गलत फहमियों की वजह से आपस में ताल्लुकात टूट जाते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, रिश्ते नाते टूट जाते हैं, इसलिए गलत फहमियों का सबसे बेहतरीन जो दूर करने का तरीका है वो आपस में कम्युनिकेशन होना चाहिए। क्या होना चाहिए भाई? कम्युनिकेशन होना चाहिए, नहीं तो गलत फहमियों का मैं आपको एक मिसाल दे के फिर अपनी बात कंटिन्यू करूँगा। गलत फहमियाँ कैसी होती है, दो साड़ू और साड़ू दोनों में मारामारी चल रही थी, दो साड़ू साड़ू के अंदर मारामारी, एक ने दूसरे के बोकांडी पे दिया, उसने उसके बरगट्टे में दिया, तीसरे ने ऐसी मुंडी पकड़ लिया। मैं नमाज पढ़ के निकल रहा था मस्जिद में से, तो मैं जल्दी से आया, दोनों साड़ुओं को हमने अलग किया, और भी बहुत सारे साथी थे, उन्होंने दोनों को अलग अलग किए, दूर दूर किए, दोनों के बीच में आपस में लड़ाई झगड़े होने की वजह से। अरे भाई क्या मसला है, क्यों लड़ रहे झगड़ रहे तुम दोनों, काय के वास्ते मारामारी चल रही है दोनों के बीच में भी? तो एक साड़ू ने बोले इनके बच्चों की जब शादियाँ थी ना, नौकरों के जैसा काम करे, बोले हमने नौकरों के जैसा रात रात भर जो है चूल्हों के पास में खड़े रहे, लकड़ियाँ लेके आए, सब जलाए करे, खाना पकाए, सारा खिदमत सारा काम करे, बोले इनके बच्चों की शादियों में, और ये आए नहीं बोले हमारे बच्ची की शादी के अंदर। मतलब बोले तुम, यानी इनके वास्ते हमने इनके सब बच्चों के लिए सब करे, और हमारे बच्ची की, हमारी एक ही बेटी थी, उसकी शादी में आए नहीं बोले ये। नहीं आने की वजह से फिर मैंने वही थोड़ा सा गिला शिकवा हुआ, फिर उसके बाद में मारामारी शुरू हो गई। अब वो जो दूसरा साड़ू था, वो दूसरे साड़ू ने बोला, अरे तुमने हमको दावत हीच नहीं दी है। बोले जब तुमने हमको दावत हीच नहीं दी है, तुमको मालूम है, बोले मस्जिद के सामने खड़े हुआ हूँ, बोले मैं झूठ नहीं बोलूँगा, और मेरा मुंह क़िबले की तरफ है, ऐसा उसने गल्ला गिल्ला पकड़ के जो है क़िबले की तरफ मुंह करके, बोले तुम्हारी दाव हम शादी के रात तक हम इंतज़ार करते रहे, कम से कम तुम्हारा एक मिस कॉल तो आ जाएगा, फ़ोन तो आ जाएगा, तुम्हारी तरफ से कुछ दावत तो आ जाएगी, मगर कुछ भी जब नहीं आया तो हमने बोले भाई तुमने जब बुलाया ही नहीं तो तुम्हारे शादी में क्यों जाने का है। अब वो जो दूसरा साड़ू था, झूठे बातें कर रहे, बोले हम आए थे, बोले तुम्हारे गांव में आए थे हम, वहाँ पे आए दावतनामा देने के लिए, तुम थे नहीं, तो हमने तुम्हारे छोटे भाई के पास में दावतनामा देकर आए हुआ है। बोले तो उन्होंने बोले हमारे भाई ने तो बोला ही नहीं हमको, क्या बात कर रहे, बोले तुम लगाओ फ़ोन, अब हम खड़े हुए हैं वहाँ पे। अब वो छोटे भाई को हमने फ़ोन लगाए, स्पीकर पे चालू करे, सलाम करे, वालेकुम अस्सलाम बोले, फिर उनको बोले अरे भाई वो किसी ने शादी के कार्ड दिया था कि आपके पास में देने के वास्ते में? शादी के कार्ड? अब वो किराना दुकान, उसकी हमारे हनीफ भाई के जैसी छोटी सी किराना दुकान थी, तो कहीं पे थैलों के बीच में, थैलिया के बीच में वो शादी का कार्ड आ गया, तो शादी का कार्ड किसने दिया था यार? फिर ऐसा पलट के उसने देख, अरे हाँ शादी का कार्ड, शादी का कार्ड याद आया, बोले वो जो तुम्हारे साड़ू है ना, तुम वो आए थे यहाँ, तुम थे नहीं कहीं तो भी गाँव को गए हुए थे, बोले वो थैलों के बीच में रह गए, बोले यार मेरे को याद ही नहीं रहा, बोले वो मैंने थैले पे रखा, फिर उस पर थैले पे थैला रख दिया, बोले तो वो कार्ड दोनों थैलों के बीच में आ गए, वो रह गए, बोले यार मैंने दिया ही नहीं, बोले तुम्हारे को माफ़ करना, बोले यार अच्छा कब की है वो शादी, कब की है वो शादी, कब है वो?
अच्छा वो शादी पूछ रहा इधर, वो शादी को लेके एक के गर्दन के हड्डियां टूट गए जब तक, और वो जो है शादी पूछ रहा है तब तक। तो फिर उसके बाद में दोनों ने एक दूसरे के पेट में मुंडी डाल के माफ़ी मांगे एक दूसरे से। अरे बोले भाई माफ़ कर देना। ये गलत फहमियाँ क्यों पैदा हुए? क्योंकि इन्होंने बीच में जिस आदमी के पास में दावतनामा देकर गए थे उसने उस इंसान को पहुँचाया ही नहीं। उसने नहीं पहुँचाने की वजह से जिसको नहीं पहुँचा उसको ये लग रहा है कि इन्होंने मुझे दावत नहीं दिए, और जो दावत देने वाला है उसको ये लग रहा कि मेरी दावत इनके घर को जाके मैंने दे के आया, फिर भी इन्होंने मेरे प्रोग्राम में क्या नहीं करे, शिरकत नहीं करे। अगर वही इंसान सिर्फ एक फ़ोन करके उनको ये पूछ लेता, अरे भाई मैंने तुम्हारे शादी के कार्ड जो है तुम्हारे छोटे भाई की दुकान पे दे के आया हूँ, मुझे बताओ ये सारी गलत फहमियाँ दूर होती थी या नहीं होती थी? गलत फहमियों की सबसे बड़ी जो बुनियाद होती है वो होता है कम्युनिकेशन गैप। क्या होता है बोलो भाई? कम्युनिकेशन गैप, यानी जितनी बातचीत कम होंगी उतनी ज़्यादा क्या बढ़ेंगी? गलत फहमियाँ। क्योंकि ये हमको कंपनी में सिखाते हैं, हम लोग जो प्रोजेक्ट वगैरह पे काम करते हैं तो हमको पहले ट्रेनिंग देते दो तीन दिन नया प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले, और उसमें ख़ास तौर पे ये सिखाया जाता है तुमको कुछ भी, यानी हमारा एक ग्रुप चैट होता है उसके अंदर सारे लोग जितने वो प्रोजेक्ट से जुड़े हुए हैं वो सारे उसके अंदर है, किसी को अगर कुछ भी प्रॉब्लम आएगा तो फौरन उसने कायमे डालने का उसके अंदर लिख देने का कि मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा और ये समझ में नहीं आ रहा, ताकि जो 30-35 लोग एक साथ उसमें काम कर रहे सबके सामने वो इश्यू आना चाहिए कि ये इंसान को क्या परेशानी आ रही है, ताकि वो प्रॉब्लम तुम्हारा हल हो सके। क्योंकि जितना आपस में बातचीत नहीं होंगी और कम्युनिकेशन गैप होगा उतनी ज़्यादा क्या फैलेंगी? गलत फहमियाँ फैलेंगी। बहरहाल मैंने ये वाक़ आपको इसलिए सुनाया क्योंकि ये सुन्नत है। किसकी सुन्नत है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। देखो सुन्नत कैसी है, आपने मशवरा लिया सहाबा से और सहाबा को क्या कहा आपने? बोले देखो मुशरिकीन ये गलत फहमी में है कि हम काय के वास्ते आए हुए हैं? अरे भाई बोलो ना, लड़ने के लिए आए हुए हैं। हालांकि हम लोग हकीकत में किस लिए आए हुए हैं? उम्रे के वास्ते आए हुए हैं। मुशरिकीन को लग रहा हम लड़ने के लिए आए, हम आए उम्रे के लिए, 70 ऊँट है तो एक काम करते हैं उनकी तरफ से ही लोग आ रहे हैं, अपनी तरफ से भी किसी को भेजो बात करने के लिए। और आपने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अनु से कहा उमर तुम जाओ जाके मुशरिकीन से बात करके आओ। हज़रत उमर ने कहा बोले आए अल्लाह के नबी मेरा गरीब कबीला है, छोटा कबीला। हज़रत उमर का जो कबीला था बनु आदि, कुछ उनका कबीला बनु आदि हज़रत उमर का कबीला था। बोले हम छोटे कबीले के लोग हैं, मेरी बात में उतना मेरी बात कोई सुनेगा नहीं बोले वहाँ पे, और मेरे कबीले का कोई है भी नहीं मक्का में। मेरा मशवरा ऐसा है हज़रत उस्मान गनी, हज़रत उस्मान जो थे वो बहुत बड़े कबीले के यानी बनू उमैया, और बनू उमैया अल्लाह के नबी के चचेरे भाई होते थे, यानी बनू हाशिम और उमैया दोनों भाई भाई थे। अल्लाह के नबी बनू हाशिम में से थे और हज़रत उस्मान बनू उमैया में से थे, और अबू सुफियान भी बनू उमैया में से था। ये सारे लोग बनू उमैया में से, यानी मुशरिकीन के बड़े बड़े जो सरदार थे वो सब बनू उमैया में से थे। तो अल्लाह के नबी हज़रत उमर ने कहा ये अल्लाह के नबी मैं तो गरीब आदमी हूँ, छोटे कबीले का इंसान हूँ, मेरी बात का वज़न गिरेगा नहीं, मेरे कबीले का कोई है भी नहीं मक्का में। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा जाए, ये वज़नदार इंसान है, फिर इनका कबीला बनू उमैया भी वज़नदार कबीला है मक्का का, ये अगर जाएंगे तो इनकी बात का थोड़ा सा वो लोग वज़न भी लेंगे और उन पर असर भी होगा। सारे सहाबा ने भी कहा कि ये अल्लाह के नबी यही बेहतर रहेगा। अब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा गया। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहुँचे मक्का। अबू सुफियान तो आपका हकीकी जो है रिश्तेदार ही होता था, चचेरा भाई ही था, आपने उनसे मुलाकात की। अबू सुफियान के अलावा बाकी जो थे बड़े बड़े जो सरदार समझे जाते थे उस वक्त में जो ज़िंदा थे, हज़रत उस्मान ने सबको इत्मीनान दिलाया, बोले देखो भाई मैं अल्लाह के नबी की तरफ से आया हूँ, और सिर्फ तुम लोगों को ये समझाने के लिए कि ना मुसलमानों का लड़ने का इरादा है ना मुसलमान जंग की तैयारी से आए हैं, हमको सिर्फ उमरा करने दो। मुसलमान मक्के में आएगा, 3 दिन रहेगा, बैतुल्ला का तवाफ करेगा, उसके बाद चले जाएगा, तुमको उससे कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए। मुशरिकीन ने कहा बहुत अच्छी बात है, कोई मसला नहीं है। अब जब मुशरिकीन ने ऐसा कहा उसके बाद में हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब वापस लौटने लगे तो अबू सुफियान ने हज़रत उस्मान से कहा बोले अब उस्मान तुम मक्का में आ ही गए हो, ये बैतुल्ला तुम्हारे सामने है, तो जाते जाते बैतुल्ला का तवाफ़ करते हुए जाओ। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया बोले मेरे नबी
और मेरे साथी सारे सहाबा वो अभी हुदैबिया में बैठे हुए हैं, उन सब के बग़ैर मैं अकेला अगर बैतुल्लाह का तवाफ़ करके चला जाऊँगा तो ये बहुत बड़ी बेअदबी होंगी अल्लाह के नबी की शान में। तो मेरा दिल ये गवारा नहीं करता कि मैं अल्लाह के नबी और उनके सहाबा के बग़ैर बैतुल्लाह का तवाफ़ करूँ। अब ये बात जो है मुशरिकीन को बहुत बुरी लगी, उनको लगा कि हम सामने से पेशकश कर रहे हैं और इन्होंने इनकार कर दिया और उन्होंने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मक्का में रोक दिया और उधर मुसलमानों में ये ख़बर मशहूर हो गई कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद कर दिए गए। जैसे ही ये ख़बर मशहूर हुई, अल्लाह के नबी एक बबूल के दरख्त के नीचे बैठे हुए थे, अल्लाह के नबी ने वहाँ पर सारे सहाबा से बयात ली कि जब तक आखिरी सांस में सांस है और बदन में आखिरी खून का कतरा है, मुशरिकीन से हमको लड़ते रहना है। और वो जो खजूर का दरख्त, वो बबूल का दरख्त था, कुरान में उसका नाम भी अल्लाह ने बयान किया है, लक़द रज़ी अल्लाह अनिल मुमिनीन इज़ युबायिऊनका तहता शजारा, कुरान में वो बबूल का तस्करा भी आ गया। जब अल्लाह के नबी ने जो है बयात ली, अब सारे सहाबा ने जब बयात किए, मक्का वालों को पता चला, उन्होंने फौरन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को छोड़ दिया। फिर वो आए मुसलमानों के पास, जब आए मुसलमानों के पास वापस लौट कर, फिर मुसलमानों ने जो है, क्योंकि मुसलमान तो आए ही उम्रे के इरादे से थे, अब उसके बाद में मुशरिकीन की तरफ से बुदैल इब्ने वरका आए, बुदैल इब्ने वरका ने आकर जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातचीत करनी चाही। अल्लाह के नबी ने कहा, देखो हम तो चाहते ही है, हमारे सामने दो ऑप्शन है, लड़ना तो हमको बिल्कुल नहीं है, अगर तुम सुलह सफाई की बात करना चाहते हो उसके लिए भी हम तैयार हैं। बुदैल इब्ने वरका वापस पहुँचे मुशरिकीन के पास, उन्होंने कहा, आए मुशरिकीन मक्का, मैं बड़े बड़े बादशाहों के दरबार में गया हूँ, कैसर व किसरा के दरबार में गया हूँ, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उनसे जितनी मोहब्बत करते हैं, ऐसा मोहब्बत करने वाला मैंने किसी को भी नहीं पाया। वो वज़ू करके कुल्ली करते हैं तो उनके सहाबा अपने हाथों में वो पानी ले लेते हैं, वो थूकते हैं तो उनका थूक अपने हाथों पे लेके उसको चेहरे और अपने बदन पे मल लेते हैं, उनका कोई बाल अगर गिर जाता है तो उसको तबर्रुकन उठा लेते हैं। मैंने कैसर व किसरा के दरबारों में देखा, उनके कैसर व किसरा के चाहने वाले भी उससे इतनी मोहब्बत नहीं करते होंगे जितनी मोहब्बत अल्लाह के नबी के सहाबा अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। उसके बाद मुशरिकीन ने जो है हज़रत सुहैल को, जो बाद में ईमान में दाखिल हो गए, उनको मुसलमानों के पास सुलहनामा लिखने के लिए भेजा। वो आए मुसलमानों के पास, अल्लाह के नबी ने कहा, देखो हमने तो पहले ही पेशकश की थी कि हमारा लड़ने का इरादा नहीं, तुमको अगर सुलह करना है ठीक है, हम सुलह करने के लिए भी तैयार है। अब सुलहनामा लिखा जाने लगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो पढ़े लिखे थे सहाबा में, उन्होंने अपने हाथ में कलम लिया और लिखने लगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सुहैल ने कहा, जब सुहैल आ रहे थे तभी अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सुहैल आ रहे हैं, लगता है अब मसला सहल यानी आसान हो जाएगा। सुहैल आने के बाद में जब सुलहनामा लिखा जाने लगा तो हज़रत अली ने जैसे ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा, मुशरिकीन ने कहा कि ये कौन रहमान और रहीम है, हालांकि अल्लाह को मुशरिकीन भी मानते थे लेकिन मुशरिकीन उन नामों को नहीं मानते थे जो कुरान में अल्लाह के बारे में नाजिल हुए थे। जैसे कुरान में अल्लाह को रहमान कहा गया, रहीम कहा गया, मुशरिकीन कहने लगे हम सिर्फ़ अल्लाह को जानते हैं। और ज़माने जाहिलियत में जैसे हमारे यहाँ पे तरीक़ा था बिस्मिकल्लाहुम्मा लिखने का, वैसा लिखा जाए, तो हज़रत अली ने वो रहमान और रहीम जो था उसकी जगह पे इन्होंने बिस्मिकल्लाहुम्मा लिखने लगाया। उसके बाद लिखा गया कि ये सुलहनामा लिखा जाता है मुशरिकीन मक्का और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में। तो मुशरिकीन ने कहा कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कौन है, उनको हम नहीं जानते। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया अल्लाह के नबी से, तो अल्लाह के नबी ने वो कलम अपने हाथ में लिया और जो रसूलुल्लाह था उसको कट कर दिया, फिर इन्होंने मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह लिखा। यानी मुशरिकीन की हर शर्त को मुसलमानों ने कबूल किया। फिर मुशरिकीन ने लिखा, बोले लिखो आगे कि मुसलमान इस साल उमरा नहीं करेंगे और मदीने को वापस लौट जाएंगे। अब आप सोचो, मैं आपको एक मिसाल दे के बता रहा हूँ कि कोई इंसान
वो 450 किलोमीटर से सफ़र करके अगर मस्जिद नूर सैयद नगर में नमाज़ पढ़ने के लिए आए और उसको रेलवे गेट के उधर रोक दिया जाए और ये कहा जाए कि नहीं अब यहाँ से चले जाने का, अगले जुम्मा को आने का वापस, तो वो इंसान को कितना बुरा लगेगा भाई? बोलो, बुरा लगेगा या नहीं लगेगा? कि भाई मैं सैयद नगर तक पहुँच चुका हूँ, मैं गली नंबर 1 तक आ गया हूँ, रेलवे गेट खाली मुझे क्रॉस करना है और मस्जिद नूर मेरे सामने है, लेकिन उसके बावजूद अगर उसको जुमा पढ़ने से रोककर 450 किलोमीटर वापस भेज दिया जाए, यही हाल मुसलमानों के साथ में हुआ। सुलहनामे के अंदर ये लिखा गया कि मुसलमान इस साल उमरा नहीं करेंगे, उनको वापस मदीने जाना पड़ेगा और अगले साल उमरे के लिए आएंगे तो सिर्फ मक्का में 3 दिन रहने की इजाज़त होंगी, चौथे दिन वो क़ियाम नहीं कर सकते, चौथे दिन से पहले पहले उनको मक्का से बाहर निकल जाना पड़ेगा। अब देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल और जिगर, हमारे ज़माने का अगर कोई इंसान होता था तो वो क्या करता था? वो बोलता था नहीं भाई, हम तुम्हारी बात को कबूल नहीं करेंगे, हम तुम्हारी बात को नहीं मानेंगे। अब जैसा मैंने आपको रेलवे गेट की ही मिसाल दिया, अगर हमारे ज़माने का एक आधा आदमी होता और उसको कोई ट्रैफिक वाला रोकता तो वो उस ट्रैफिक वाले को ही पकड़ के रिक्शे में डाल देता और उसको भी साथ में लेके आ जाता नमाज को, चल बोले सर आज तेरे को भी जुम्मा पढ़ा देता मैं। नहीं नहीं, हमारे ज़माने में होता है ऐसा। मेरे पहचानत में एक साथी बेचारा बाद में अल्लाह के दीन की मेहनत में लगा, वो पहले ट्रक का ड्राइवर था, तो एक मरतबा इत्तेफाक से मुझे कहीं सफ़र करने का था तो मैंने उनसे कहा, मैं बोला यार मेरा सफ़र का इरादा है। उन्होंने बोले मौलाना चलो मैं भी वो गांव जाने वाला हूँ, अपन साथ में चलेंगे। अब हम जब साथ में सफ़र कर रहे थे तो वो अब दीनदार बन गए थे, अल्लाह वाले बन गए, रास्ते में नमाज़ें वगैरह पढ़ के हम जा रहे थे। तो मैं बोला यार तुम्हारा कुछ तजुर्बा सुनाओ तुम सफ़र का। बोले मौलाना तजुर्बा ऐसा है कि तबलीग की मेहनत से हम सुधरे। बोले रहे तो हम पहले इतने बिगड़े हुए थे, मैं फुलाने एरिए में जो है सफ़र पे जा रहा था, वहाँ एक ट्रैफिक वाला मिला और मुझे बोलने लगा, मैंने उसको सारे पेपर वगैरह बताया और बताने के बाद में मुझे बोलने लगा नहीं 100 रुपये दे। मैं बोला ठीक है देता मैं 100 रुपये, 100 रुपये अंदर है उधर से आ जाओ आप। वो आया, बोले उधर से आते ही मैंने पकड़ा और उसको जो है स्टेयरिंग के नीचे डाल दिया और ट्रक लेके निकल गया। बोले अब वो ज़माने में ये व्हाट्सएप और ये फ़ोन और मोबाइल और कैमरे वगैरह तो थे नहीं, बोले कोई किसको कुछ मालूम ही नहीं रहता था। वो तड़फड़ कर रहा बोले वहाँ पे, मैंने किन्नर को बोला दोनों पैर रख इसके बोकांडी पे, बहुत मुर्गे के जैसा फड़फड़ कर रहा ये, रख इसको। और हम इतने दूर निकल गए, बोले जब मगरिब के बाद का वक्त हो गया, चारों तरफ अंधेरा फैल गया, उसके बाद हमने उसको उतार दिए वहाँ पे, हमने बोले जा अब तू तेरे घर को। बोले मौलाना हम इतने बिगड़े हुए थे लेकिन हमको किसने सुधारा? अरे भाई बोलो ना, ये दावत की मेहनत है। बोले आज ये दावत के मेहनत की बरकत से हम इतने सुधर गए हुए हैं कि एक आम गरीब आदमी भी रास्ते में नज़र आ गया तो हम उसकी भी मदद किए बगैर आगे नहीं बढ़ते। बोले बहरहाल, तो मैं आपको ये वाकया इसलिए सुना रहा था कि वो अल्लाह के नबी का दिल और जिगर था कि मक्का के मुँह पे खड़े हुए हैं और वहाँ से आपको, अच्छा वो ज़माना ऐसा भी नहीं था हमारे ज़माने की तरह से ट्रेन से या बस से आए होंगे, कैसे सफ़र करके आए थे ये लोग? ऊँटों के ऊपर बहुत सारे लोग पैदल थे और फिर वहाँ से उनको 450 किलोमीटर वापस जाने के लिए कहा जाने लगा तो भी अल्लाह के नबी ने उनके शर्त को क्या कर लिया भाई? कबूल कर लिया। अब देखो वक्त हमारा हो चुका है, अगले जुमा को हम सुलह हुदैबिया का जो पूरा मुआहदा है वो बयान करेंगे और फिर अल्लाह ने वही मुआहदे के खिलाफ वर्जी की वजह से मुसलमानों को कैसे पूरे मक्के का मालिक बना दिया और फतेह मक्का का वाकया पेश आया वो बयान होगा। अल्लाह हम तमाम को अमल की तौफीक अता फरमाएं। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ ले और जिनकी सुन्नतें बाकी है वो सुन्नतें पढ़ ले भाई।